तो गाइस देखो ब्रेकर लोडिंग हो रहा है। ब्रेकर कौन कौन बंदे ने ब्रेकर लोड करते नहीं देखा, देख सकते हो मेरा वीडियो में। टेलर पूरा उड़ गया। हो गया गाइस, ऐसे ही लोड करता है ब्रेकर, देख सकते हो। बस आसान है यार, बस कंट्रोल होना चाहिए, हाथ पैर में कंट्रोल होना चाहिए। वाओ नाइस ऑपरेटर ब्रो। ये मेरा दोस्त है, सुजन है इसका नाम। ये जा रहा है, अभी आगे जाएगा। ये आगे जाके वहाँ पे और स्लाइड है, वो उसमें बोरा वोरा बोल्डर है, उसको मारेगा। उसके बाद मेरा बारी आएगा गाइस, उसके बाद मेरे को लेने आएगा, फिर मेरे को जाना है। तो वीडियो देखा है तो गाइस कमेंट करके बता देना कैसा लगा, और शेयर करना यार, कमेंट करके बता दो प्लीज़। थैंक यू।